वो मास फ्लो रेट को, या इसका यूनिट क्या है, जीपीएम। वो मास फ्लो रेट का जीपीएम में हम लोग को मेशर, इसका यूनिट जीपीएम है। जीपीएम मतलब क्या है, गैलन पर मिनट। डेल्टा टी इज नथिंग बट टेम्परेचर डिफरेंस बिटवीन द इनलेट टेम्परेचर एंड आउटलेट टेम्परेचर ऑफ द सिस्टम डिवाइडेड बाई 24। अभी 10H कैलकुलेट करने के लिए आपको क्या चाहिए, खाली दो चाहिए, एक जीपीएम एक डेल्टा टी। जीपीएम डेल्टा टी हम लोग को मालूम पड़ने से आप 10H का कैलकुलेट कर सकते हैं।